الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالهم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلوكم أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم صدق الله العظيم. یہ سورہ محمد ہے اور سورہ محمد کی آیت نمبر 29 سے لے کر یہ 32 تک کی آیات. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ام حسب الذین فی قلوبہم مرض، کیا وہ لوگ جن کے دلوں میں نفاق کا روگ ہے، نفاق کی بیماری ہے، منافقت ہے، وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ یخرج اللہ اذغانہم، انہوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کے کینے کو ظاہر نہیں کرے گا. تو ایسی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کے دل کے کینے کو ظاہر کرے گا. ولو نشاء لأریناکہم فلعرفتہم بسیماہم، اللہ فرماتے ہیں کہ اگر ہم چاہیں تو اے نبی جی ہم آپ کو یہ سارے منافق دکھا دیں، آپ ان کو فلعرفتہم بسیماہم، تو آپ ان کو ان کے چہرے سے، ان کی علامتوں سے، ان کے حلیے سے آپ پہچان لیں. وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، اور آپ ضرور بضرور پہچان لیں گے ان کے طرز کلام سے، ان کے گفتگو کے لہجے سے بھی پہچان لیں گے کہ یہ منافق ہیں. وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، اللہ تعالیٰ تم سب کے اعمال کو خوب جانتا ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ، اللہ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو ہم ضرور بضرور تمہیں آزمائیں گے تاکہ ہم ظاہر کر دیں کہ تم میں سے کون اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں، مجاہد ہیں، وہ صابرین اور صبر سے کام لیتے ہیں. وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اور ہم تمہارے حالات کی جانچ پڑتال کرتے رہیں گے. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ، بے شک وہ لوگ جو کافر ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے راستے سے دوسروں کو روکتے رہے، وَشَاقُوا الرَّسُولَ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے رہے، من بعد ما تبین لهم الهدى، ہدایت اور سیدھے راستے کے ان کے لیے واضح ہو جانے کے بعد یہ ساری برائیاں کرتے رہے، اللہ فرماتے ہیں لن یضر اللہ شیئا، وہ اللہ تعالیٰ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، اللہ تعالیٰ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. وسیحبط اعمالہم، اور ان قریب اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو مٹا دے گا، ختم کر دے گا. یہ منافقین کا حال بیان ہو رہا ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں، یعنی اندر کفر رکھتے ہوئے اپنی زبان سے صرف اسلام کو ظاہر کرتے تھے، ایمان ظاہر کرتے تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نمازیں بھی پڑھتے تھے اور مختلف اعمال میں جڑتے تھے، جمعے کے بیان میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلسوں میں آتے تھے، حتیٰ کہ جہاد میں بھی جانا پڑتا تھا. تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرما رہے انہوں نے اپنے آپ کو چھپا رکھا تھا، اندر میں کفر تھا اور ظاہر یہ کرتے تھے کہ ہم بڑے مخلص مسلمان ہیں، پکے مسلمان ہیں. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ کیا یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کے دلوں کے اندر جو اسلام کے خلاف کینہ ہے، بغض ہے، نفرت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کینہ، بغض، نفرت ہے، تو ہم اس کو ظاہر نہیں کریں گے، وہ ضرور ظاہر ہوگا، ہم اس کو ظاہر کر کے چھوڑیں گے. تو نفاق جو ہے وہ ظاہر ہو کے رہتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں ہم اس کو ظاہر بھی کریں گے، ان کے اعمال کو بھی برباد کریں گے. اور ایک حدیث کے اندر آتا ہے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کوئی آدمی اپنے سینے میں کوئی بات چھپاتا ہے تو بعض اوقات اللہ تعالیٰ اس کے چہرے سے ظاہر فرما دیتے ہیں، اس کے چہرے پر ایسی علامتیں آ جاتی ہیں جو ظاہر ہو جاتی ہے بات، اور بعض اوقات اس کی گفتگو میں چھپاتے چھپاتے بھی اس کی گفتگو میں ایسی بات اس سے نکل جاتی ہے کہ اس کا راز فاش ہو جاتا ہے.
तो आदमी जितना भी अपने कुफर को छुपाए, निफाक को छुपाए, अपने अंदर के गंदगी को छुपाए, बोझ को, तकबर को, हसद को, अंदर की जो बुरी सिफात है उनको छुपाए, वो एक न एक वक्त में ज़ाहिर हो जाती है। और एक रवायत के अंदर बड़ी सख्त बात ये फरमाई कि जो आदमी गुनाह करता है, गुनाहों की ज़िंदगी गुजारता है, तो अल्लाह ताला उसके, वो तो छुप के करता है गुनाह, पोशीदा करता है, अल्लाह ताला उसके गुनाहों की चादर उसके ऊपर उड़ा के उसको बाहर निकालते हैं। यानी उससे चाहे जितना भी छुपाए, लेकिन उसके चेहरे से और उसकी हरकतों से वो ज़ाहिर हो जाता है कि ये आदमी अल्लाह का नाफरमान है, गुनाहों में ज़िंदगी गुजारता है। और जो आदमी नेकी की ज़िंदगी गुजारता है, तकवे वाली ज़िंदगी गुजारता है, पाकदामनी वाली ज़िंदगी गुजारता है, अल्लाह की रज़ा वाली ज़िंदगी गुजारता है, अपनी नेकियों को छुपाता है, अपने अच्छे कामों को छुपाता है, तो अल्लाह ताला उसके चेहरे से और उनके नेक अमाल की चादर उसके उड़ाकर अल्लाह उसको ज़ाहिर फरमाते हैं, अल्लाह ताला उसकी नेकियों को भी ज़ाहिर फरमा देते हैं, उसके चेहरे से ज़ाहिर हो जाता है कि ये नेक बंदा है। तो अल्लाह फरमा, क्या ये समझते हैं कि हम इनके कुफर को, इनके नबी अलैहिस्सलाम के लिए जो इनके सीनों में कीना है, बुग़्ज़ है, उसको हम ज़ाहिर नहीं करेंगे, वो ज़ाहिर होकर रहेगा। और फरमाया कि ये निफाक की बात हो रही, मुनाफ़क़त की बात हो रही है। और हुज़ूर अलैहिस्सलाम, निफाक दो तरह का होता है, एक है मुनाफ़क़त एतिक़ादी, जिसको कहते हैं कि दिल में कुफर हो और ज़ुबान से कलमे का इजहार करें, जैसे हमारे ज़माने में कादियानी है कि दिल में कुफर है और ज़ुबान से अपने आप को मुसलमान कहते हैं, कहते हैं हम मस्जिद, हमारी मस्जिदें हैं, नमाज़ें पढ़ते हैं, अज़ान देते हैं, लेकिन अंदर में हुज़ूर अलैहिस्सलाम का बुग़्ज़ और नफ़रत भरी हुई है, तो वो काफिर है। और दूसरा होता है निफाक आमली, के दिल में तो कुफर नहीं है लेकिन उसकी आदतें, उसके आमाल मुनाफिकों वाले हैं। और इस मामले में हर आदमी को अपने बारे में डरते रहना चाहिए कि मेरे अंदर कहीं ये मुनाफिकत ना हो। और उसके तीन आमाल हदीस के अंदर बयान फरमाए, मुनाफिक की तीन निशानियाँ। एक फरमाया हद्दसा कज़बा, जब बात करता है तो झूठ बोलता है, तो झूठ बोलना यह मुनाफिक की निशानी है। इज़ा वअअदा अखलफ़, जब उसके पास कोई चीज़ अमानत रखी जाती है तो वो उसमें ख़यानत कर लेता है, ये भी मुनाफिक की निशानी है। इज़ा वअअदा अखल, वादा करके वादा खिलाफ़ी करता है, और जब अमानत रखी जाती है अमानत में ख़यानत कर लेता है, ये तीन बड़ी निशानियाँ। और एक चौथी निशानी एक रवायत के दफ़ना है कि इज़ा ख़ासमा फ़जर, जब किसी से कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है उस वक़्त गालियाँ बकता है, तो ये भी मुनाफिक की निशानी है। तो हमें अपने बारे में डरते रहना चाहिए। साहब एक सहाबी हैं, वो फरमाते हैं कि इब्ने अबी मुलैका, वो फरमाते हैं मेरी 30 बड़े बड़े सहाबा से मुलाकात हुई, जिनमें हज़रत आयशा भी थी, बड़े बड़े सहाबा थे। तो फरमाते हैं कि उनमें से हर आदमी अपने बारे में निफाक से डरता था, कहीं मैं मुनाफिकी ना हूँ। हमारा हाल ये है कि हम हर बात दूसरे पर लगाते हैं कि शायद ये बात दूसरे के बारे में हो रही है, उसके अंदर ये बात है। सहाबा अपने बारे में डरते थे, तो हमें भी अपने बारे में डरते रहना चाहिए। तो अल्लाह फरमा रहे हम इनके कीने को ज़ाहिर फरमाएंगे, और उसकी सूरत यह भी होगी, लो नशा ला अरैनाकहुम फला अरफ्तहुम बिसीमाहुम। अगर हम चाहें तो इनके ये हम इनका पूरा पूरा पता आपको बता दें, इनके नाम भी बता दें कि ये मुनाफिक है, फलां का बेटा है, फलां इसका नाम है, फलां जगह रहता है, एक एक के पते के साथ आपको हम नाम बता दें। और फला रखता हूँ इसी माँ हूँ, या दूसरी सूरह कि आप इनके इनके चेहरों से, इनकी हरकतों से आपको इनको आप पहचान लें, वला तारिफन फी लहमिल कौल, या उनकी गुफ्तगू के अंदाज से आप उनको पहचान लेंगे, तो ये छुप नहीं सकते मुनाफिक। वल्लाहु यालम आमालकुम, आगे फरमा दी कि अल्लाह ताला तुम सब के आमाल को जानता है, ईमान वालों, मुसलमानों, तुम्हारे भी अल्लाह आमाल को जानता है, लिहाजा तुम्हें हर अमल में इखलास का एहतमाम करना चाहिए, अल्लाह की रज़ा का एहतमाम करना चाहिए। और मुनाफ़िक़ को, तुम्हारे भी सारी हरकतों को अल्लाह जान रहा है, तुम अल्लाह ताला की ज़ात से छुप नहीं सकते। वलनबलुअन्नकुम हत्ता नअलम अल-मुजाहिदीन मिनकुम वस्साबिरीन, और ये फरमा दिया कि जिहाद क्यों, जिहाद की हिकमत बता दी इजमाली तौर पर कि जिहाद हम क्यों फ़र्ज करते हैं, क्यों तुम्हारे ज़िम्मे लगाते हैं। अल्लाह फरमाते इसलिए ताकि हम तुम में से देख लें कि कौन मुजाहिद है और सब्र करने वाला है, और कौन जो है वो बेसब्री करता है और अल्लाह के रास्ते के जिहाद से अपनी जान छुड़ाता है। तो तुम्हारे इम्तिहान के लिए ये जिहाद का हुक्म है। वैसे तो आम हालात में तो अंदाज़ा नहीं होता, क्योंकि मुनाफिकीन को सबसे भारी हुक्म जो लगता था वो जिहाद का लगता था।
उसकी वजह यह थी कि वो अंदर में तो कुफर था, अपने कुफर को छुपाए हुए थे, और अपने ईमान को जाहिर करने के लिए उससे पहले उनको सिर्फ मस्जिद में आना पड़ता था, नमाज पढ़नी पड़ती थी। नमाज पढ़ना आसान था, ताकि ये भी देख ले ये भी मुसलमान है, ये भी हमारे साथ नमाज पढ़ते हैं। अब जब जिहाद का हुक्म हो गया तो अब अपने ईमान को जाहिर करने के लिए जिहाद में भी जाना पड़ेगा, ताकि पता चले कि ये मुसलमान है। जिहाद से पीछे रहेगा तो काफिर शुमार होगा। तो इसलिए उनको बड़ी परेशानी थी कि अब जिहाद में भी जाना पड़ेगा, और जिहाद में तो गर्दन भी कटती है। अब तक हम मुसलमान होने के लिए नमाज़ें पढ़ते रहे थे मुसलमान जाहिर करने के लिए, अब हमें कितार भी करना पड़ेगा, और वहाँ गर्दन भी कटती है, मारा भी जाता है आदमी। तो इससे बड़े परेशान थे। अल्लाह ताला फरमाते कि हमने जिहाद का हुक्म इसीलिए दिया है ताकि हम जान लें कि कौन तुम में से मुजाहिद है, अल्लाह के रास्ते में साबित कदम रहता है, और कौन जो है वो उल्टे पाँव फिरता है और बुजदिली दिखाता है। मुनबल अखबारकुम, और ताकि हम तुम्हारे हालात की जाँच पड़ताल करते रहें। इन लदीन कफर वसद अल्ला, बेशक वो जो काफिर हुए अल्लाह ताला के रास्ते से रोकते रहे, वह शाहपुर रसूल अमीबादिमा तबैन अलमुदा, और सीधा रास्ता वाज हो जाने के बाद भी वो अल्लाह के रसूल की मुखालफत करते रहे, तो वो ये न समझे कि हमने ये सारा कुछ करके अल्लाह का कोई नुकसान किया है, अपना नुकसान किया है। लन यज़ुरुल्लाह शैया, वो अल्लाह ताला को कुछ भी नुकसान नहीं पहुँचा सकते। फसयुहबित आमालहुम, तो अल्लाह ताला उनके आमाल को मिटा देगा। मुनाफिकीन के लिए सारा रास्ता वाज़े हो चुका था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ रहते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ें भी पढ़ते थे, और बाज़ वक़्त जिहाद में भी जाना पड़ता था। तो ये सब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात को देख रहे थे, इस्लाम की फतुहात, इस्लाम की बरकत को उन्होंने सर की आँखों से देख लिया था। अब इसके बावजूद भी अपने कुफर पर अड़े रहना और अंदर से मुखालफत ही करते रहना, तो अल्लाह फरमा रहे इससे अल्लाह का कोई नुकसान नहीं, अल्लाह के नबी का कोई नुकसान नहीं, अपने दीन का कोई, अल्लाह के दीन का कोई नुकसान नहीं है। उन्होंने अपने ही आमाल को बर्बाद किया है, दोहरी मशक्क़त में पड़ रहे, हर वक्त इस बात का ख़तरा कि कहीं कोई आयत नाजिल हो कि हमारा पर्दा न फाश हो जाए, बता ना दीजिए कि ये मुनाफिक, हर वक्त अंदर से डरते डरते रहते थे। फरमाते हैं अल्लाह पाक, उन्होंने जितने अमाल किए वो सारे हमने बर्बाद कर दिए। वो नमाज़ें हुजूर के पीछे की, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाकर जिहाद करना, सब बर्बाद हो गए। इसलिए कि जब तक अंदर में ईमान नहीं है, तो ईमान के बगैर तो कोई नहीं आदमी के काम नहीं आ सकता। तो अल्लाह ताला हमें निफाक की ज़िंदगी से बचाए, और हमें अल्लाह ताला पक्का मुसलमान बनने की तौफीक नसीब फरमाए, हम अंदर से भी मुसलमान हों और बाहर से भी मुसलमान हों। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे।